Hi guys, welcome to my channel again. आया ये मेरा बेटी। तो मैं आज बनाने वाला हूँ मैं खेलने वाला हूँ स्लाइम के साथ। बहुत मज़ा आएगा। मैंने उसकी चीज़ें ले ली है। मैंने TNT ट्री को ब्लास्ट करने के लिए लिया है। तो गाइस TNT ट्री को ब्लास्ट करने के लिए है, क्योंकि यहाँ हाथ से तोड़ने में बहुत टाइम लगता है। तो चलो TNT हाथ से TNT डाल देते हैं और फ्लिंटेंस ही है इसमें जाओ जाएगा और पूरा TNT डाल दूँगा। इतना बस है। ओके इतना बस है। मत फोड़ना। ओह शिट, दादा TNT इतना कुछ कर दिया। तो मैं पेशेंट कर रहा हूँ, मुझे सिर्फ पैर तोड़ना था। ये स्लाइम मैंने चेक करने के लिए बनाया था। तो चलो इसके ऊपर जंप करते हैं। मैंने इसके ऊपर जंप किया था। बहुत हाई से जंप करेंगे। और एक चीज कुछ नहीं करना, सीधे चलते रहो। नहीं 3 2 1 को ठीक है। वाह वाह, बहुत मजा आ रहा है। ओके लेट्स गेट इट डन। इसका दिमाग स्लाइम में रख देते हैं ज़्यादा तरह। नहीं क्या कर रहा था स्लाइम कुछ बुझा ग्रास में तो बुझ जाता है, स्लाइम में नहीं बुझ जाता। स्लाइम में अंदर चीज़ होती है तो बुझ सकते हैं। अभी है ये चैंपियन है। पूरा सही मारेंगे। तो हम चाहिए अहंकार के साथ हम चाहिए और कहेंगे तो पूरे फेंक जाते हैं। ये फेंको सब फेंक देते हैं। ये रखते हैं। करना नहीं तड़पते रहते जंगल है, ऐसा नहीं होता यहाँ। और से बंदिया स्लाइम को बेचारे को छोड़ते ना जान दे।
ऐसे ही छोड़ दे। तो क्या करेंगे, स्लाइम बेचारा एक बार घूम रहा है, उसे छोड़ देंगे। वहाँ वहीं पे घूम रहा है हीरोब्राइन, मुझे मालूम कौन है, पर मुझे वो वीडियोस में देखेगा या चपाती हिंदुस्तानी गेमर और हान गेमिंग में देखता हूँ, चपाती हिंदुस्तानी गेमर में, और उसमें भी हीरोब्राइन दिखा था बहुत बार। चलो वो बात चलते, चलो स्टार्ट करते हैं। हमारा ये बना अंडर मालूम है ना, उसने से बना था बड़ा स्लाइम, कूदने के लिए क्या मज़ा आएगा। ग्रास ही डालने, जो ग्रास रखते हैं, और यहाँ पे ग्रास मैं एम में अच्छा हूँ थोड़ा, इसलिए वोल्ट के पैसे रख देंगे। तो बस से क्या नहीं है, छोटा है वो बड़ा है। ओ तो क्या करना था, कंटिन्यू करेंगे। एक मिनट, गेम को क्या हो गया वापस। अरे ये ऐसे ही तो था, बार कुछ हो गया, आ गया। गेम पे बार कुछ होते रहता। अब ज्वाइन करेंगे। अरे अंडर भाई देखो, इसका स्लाइम कितना बड़ा है, स्लाइम तो बहुत बड़ा है, सबसे बड़ा है उसका। अरे ग्रास हार्ट में ये तोड़ देंगे। अब यहाँ नीचे पूरा रेड से बहुत मज़ेदार आइडिया, बैड बॉय का आइडिया। उन्हें कितना मस्त किया, सबसे मस्त किया उन्हें। इसके अंदर स्लाइम किया ना, इसके अंदर स्लाइम डाल दिया। नहीं सॉरी, हो गया। जैसे कर देंगे उसके ऊपर ही और कवर करता। अरे ये याद आ गया, तो ऐसे करके यहाँ पे करेंगे। तो गाइस इतने दिन से वीडियो नहीं है, सॉरी, क्योंकि मैं स्कूल जाता हूँ आता हूँ तो टाइम नहीं मिलता, इसलिए। तो ऐसा कर लेंगे, ज्वाइन कर लेंगे।
से भर देंगे। आइडिया आया, उसका रबर कर तो मैं उन्हें बहुत बड़ा बनाया था, ऐसे इसका भी बड़ा बनाऊंगा। बीच में ऐसे दे देना। अच्छा नहीं लग रहा मुझे, वीडियो थोड़ा वेस्ट लग रहा है। कंटिन्यू। शिट मैन, कैसे करना मुझे नहीं मालूम, ये थोड़ा वेस्ट लग रहा है। इससे अच्छा मैं ब्लैक जल देता हूँ। कंटिन्यू 2 बॉक्स लीव करता हूँ, एक लीव करता हूँ, फिर से बॉक्सिंग एरिया बनाना। यहाँ पे स्लाइम भर देंगे। बहुत मज़ा आने वाला है गाइस। भर देंगे। ये करना बहुत टफ है। तो यहाँ से ऐसे तो जॉइन कर लेंगे।
टफ लग रहा है करना मुझको। एक बॉल को करना पड़ता है। नहीं हो गया, चलो एक हो गया सेम। बीच में रेड दर्द क्या मजा ही मजा ट्राई करके देखेंगे। पूरा लगा देना। मस्त पहले फिनिश करेंगे। होमवर्क भी करना है मुझे, जाके स्कूल का होमवर्क करना है। ये फाज ख़त्म कर देंगे तो पूरी वीडियो। तो यहाँ सिर्फ 2 बचे और फुल काम बचा है। ये फिक्स कर देंगे। फास्ट काम कर किस स्लाइम के साथ खेल के वीडियो फिनिश कर देंगे हमारी। ओ हो गया और है थोड़ा बीच में लाइन चलने की। बहुत मस्त करा। यहाँ पे इधर छोड़ के कवर नहीं करता है। ये मैं ऐसे रख रहा हूँ, कवर नहीं कर रहा हूँ कि बाहर जाने भी स्पेस चाहिए। पूरा कॉपी कर रहा हूँ उसका। बाहर मैं नहाई कर रहा हूँ उसको अभी, और कर रहा हूँ अभी। बस से लाइन से ना वेट कर रहा हूँ। और सोचने लाइन्स पे रेड डुअल्स
ये लगाए इस मैंने लगाए डिजाइन के लिए लगाए। मस्त है, बहुत मस्त, ऑसम। अरे बार बार रंग कर रहा हूँ। बस ये लास्ट वन बचा है, उसके बाद खत्म। एक और हो गया। ऊपर चलो, यहाँ से ब्लैक फिर से कर देंगे कवर, पास करेंगे। कितने आगे नहीं मालूम, ये ज़्यादा लगते हैं। यहाँ भी है। नीचे से स्टार्ट कर रही हूँ, फर्स्ट नीचे से, सेकंड नीचे से करके ऊपर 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 ले लेंगे। अब ये लास्ट वन है, और उसके बाद खेलेंगे बहुत सारी जगह खेलने। फर्स्ट तो जंपिंग का क्या मज़ा आता है, पहले स्लो जंप, फिर हाई, फिर बहुत सारी हाई खेलेंगे। चलो गाइस, पूरा बन गया है। इसके सेल्फी तो बनती है। ओह थैंक गॉड, स्क्रीनशॉट लेंगे। अयो यूट्यूब पे डालेंगे। रेडी है ये सेल्फी का बोलना। यहाँ से भी सेल्फी ले लेंगे, रहेंगे, ले लिए। चलो पूरा साइड से सेल्फी लेंगे, नको ये साइड से सेल्फी, सीधा ऊपर से सेल्फी लेंगे। 3 2 1 इसलिए चलो अब जंप करते हैं। ओ इसके बाहर चले गए। तो हो गाइस, चलो अब नेक्स्ट जंप करते हैं, हमारी हाई जंप। अरे ये वो अब फुल पूरा काम की नहीं है, फेंक देते हैं फुल को, बेड नहीं फेंकते, स्लाइम भी नहीं है कुछ। अरे बार बार हो जाता है बंद क्रॉस, और क्रॉस हो गया, कुछ हो फिर से कुछ हो गया यार। अरे मैं शेक नहीं कर रहा इसमें, फ़ोन तक नहीं कर रहा, मैं शेक भी नहीं कर रहा। हाँ अब हो रहा है, हिल हिल। तो अब सो जाते हैं। ये नहीं ठीक है, ये कोई लो ही नहीं सकता। फिर बात जब जम नहीं करते, रात का टाइम जम कर देना, क्या होता मालूम, स्लाइम अगर उठ जाते एक दिन, स्लाइम में जम के स्लाइम उड़ गया, मुझे धन करके मारा, मेरा कान की दूर जाके मर गया सर्वाइवल में फर्स्ट टाइम। और गाइस मैं वो हॉस्टल ब्लैक के आता हूँ।
ओ गाइस मैं वापस आ गया गेम खेलने। तो चलो कंटिन्यू करते हैं। जहाँ हम थे तो हम बेड पे सो गए थे और उठ गए अब। और चलो लेट्स कंटिन्यू बॉयज। एक मिनट में आता हूँ मेरे मम्मी। हाँ तो गाइस हो गया अब स्टार्ट करते हैं चलो। तो यहाँ से अब स्लाइम में जंप करना। नहीं अब नहीं, अब थोड़ा हो जाए। अब ऐसा कर या बॉय कम हुआ। बस हाई जंप करेंगे। बच्चों पर बहुत हाई करेंगे यहाँ तक, नहीं तो थोड़ा और ऊपर बस। तो कंप्लीट होने वाला है। ओह शिट, मेरा घर बता दो ऐसे करके होने वाला है यहाँ तक। यहाँ से आके पर जाके यहाँ से हम स्टेज पे ना तो ऊपर जाने। कहाँ गए ये रहे। चलो हम कितना नंबर बना इसका फॉलो कर ले के ऊपर जाऊंगा। हाँ देखा कितना लंबा हो गया। मैंने बोला था ये बहुत मस्त चीज़ है। समझ में नहीं आ रही हो तो ऊपर आ जाना। देखो ओह भाई कितना वहाँ से वहाँ तक कम करना है। चिल्लर अंदर नहीं गिरा, बाहर गिरा। और गिर गए। और गिर गए। धड़कन
तो यहाँ से हमारे अंदर कैंपस है, अंदर जाना कंटिन्यू करते करते रंगा कितना हाई जाता। साउंड भी नहीं आ रहा, अब तो बहुत सही चलेगा भाई साहब। उसने बहुत देर लग जाएंगे। ओह माय गॉड। क्या स्पीड जाता मालूम ना सबको कितना स्पीड जाता इलेक्ट्रा से। बहुत ज़बरदस्त स्पीड, फुल स्पीड जाता हूँ। ऑरेंज गाइस कितने फ्लोर वाले हैं। कितना है ये देखे। अरे छिट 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 इस साइड में। ओए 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 ये इस साइड साइड में बोल रहे भाई। जंप करते हैं।
गाइस होने वाला है 5 साल हो गए। अरे ओ फाइनली बन गए। आइडिया था यही से गया ना, तो रंग क्या है इसमें चिल्ली मर जाता है। Oh guys, hope you enjoy this video. Leave a like, subscribe, and I will see you in the next video. Take care everyone and bye bye. Yup.